इसलिए अल्लाह का कुरान कहता है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इसकी आयतें महफूज है, इसके रकू महफूज है, इसके पारे महफूज है, इसके आयतें महफूज है, इसकी सतरें महफूज है, इसके लफ्ज महफूज है, इसके हर्फ महफूज है, इसके माने महफूज है। एक एक चीज ज़बर और ज़ेर और हर्फ अल्लाह का कुरान कहता है। अल्लाह कहने लगा कि इसकी तमाम की तमाम हिफाजतें हमने अपने पास रख ली है, किसी को जरूरत नहीं होगी इसके अंदर तब्दीली करे।